बलांगीर एबे कफ सिरफ निशा कब्जारे जेतिकी कफ सिरफ निशार चाहिदा बढ़ुची सेतिकी माफिया मालेमाल हेउछन्ती। बलांगीर 10,000 अधिक कफ सिरफ जबत करने सह 3 जन माफिया को गिरफ करिछि पुलिस। किंतु कफ सिरफ कारबार मास्टरमाइंड एबे भी फेरार रही। ए सब कफ सिरफ कटकरू बलांगीर आसुथिबा जणा पड़िछि। कफ सिरफ चोरा चालान रे एक रैकेट काम करुथिबा बेले एथिरे संपृक्त मास्टरमाइंड एवं अन्य सहयोगी को धरिबा पई छानभिन करुछि पुलिस। सेपटे बलांगीर जिला को संपूर्ण निशामुक्त करने पर स्वतंत्र टीम गठन करिसेंती एसपी। लोक मान कफ सिरप विभिन्न ब्रांड कफ सिरप को बिक्री करके मादक द्रव्य भाव व्यवहार करने लुचुंट एवं से बेपारी चलते भितर आमर पुलिस पाखे पर्याप्त खबर थिला। प्रशांत खेती और अन्य माने धरी आसीबार खबर थिबारु पुलिस टीम फॉर्मेशन कर इंटरसेप्ट कलु पैतला थाना सामने से मैंने इंटरसेप्ट कला समय पुलिस उपरे गाड़ी धक्का कर पड़े चेष्टा करते किंतु गोटे ट्रक रही ट्रक बाड़े गाड़ीटा बाड़े गला तो रहीगला धरी पकईलु।